हेलो फ्रेंड्स, आई होप कि आप अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे वेट कफ के बारे में। तो वेट कफ क्या होता है? वेट कफ जिसमें म्यूकस टाइप के कफ निकलता है और यह अधिकतर सर्दी के टाइम में होता है और ये इन्फेक्शन जब ब्रोंकाई में होता है तब होता है। तो इसमें क्या क्या यूज करते हैं? अक्सर डॉक्टर इसमें एम्ब्रोक्सोल, लिवोसल्ब्यूटामोल और गुआफेनिसिन यूज करते हैं। एम्ब्रोक्सोल का काम क्या है? एम्ब्रोक्सोल का काम है जो कफ को पतला करने में हेल्प करता है। और लिवोसल्ब्यूटामोल लिवोसल्ब्यूटामोल का काम है जो विंड पाइप को ओपन करने का काम करता है। और गुआफेनिसिन का काम है जो गुआफेनिसिन जो है इसमें कफ को निकालता है। और यह केवल जानकारी के पर्पज से वीडियो बनाया जा रहा है। कोई भी दवाई यूज करने से पहले या सिरप यूज करने से पहले डॉक्टर का सलाह ले। धन्यवाद।